Thank you for joining with us as we study the Word of God together. जैसे हम परमेश्वर के वचन को सीख रहे हैं और उसमें जुड़ने के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। We have been studying together your new relationship with God. Wow, what just happened to me? हम परमेश्वर के साथ जो हमारा फिर से संबंध स्थापित हुआ है, उसके बारे में वाह! मैं बदल गया उस अध्याय को हम पढ़ रहे हैं। We learned that we received spiritual death into our lives because we sinned. हम लोगों ने सीखा कि जब हमने पाप किया तो आत्मिक जो मृत्यु है, वो हमारे ऊपर लागू हुआ। But then we also learned that God loved us so much that he sent his only Son into the world to die on the cross for our sin. और उसके बाद हमने उसको भी इस बात को भी सीखा कि परमेश्वर के उस प्यार के वजह से परमेश्वर ने अपने एक लौते पुत्र को हमारे लिए क्रूस पर मरने के लिए भेजा। And if we believe in him and give our lives to him, we will receive his Holy Spirit. और जब हम उसके ऊपर भरोसा करेंगे और उसको हमारा जीवन उसको समर्पित करेंगे तो उस जीवन को हम फिर से प्राप्त करेंगे। When we receive the Spirit of God into our life, then we are spiritually born again. जब हम परमेश्वर के उस आत्मा को हमारे अंदर प्राप्त करते हैं, तो हम आत्मिक रूप से सजीवन होते हैं। We learned in our last lesson that the old nature had to be put to death. पिछले अध्याय के अंदर हम लोगों ने सीखा कि हमारा जो पुराना मनुष्यत्व है, उसे मारना है। And the new nature of Christ moved on in the inside of us. और परमेश्वर का जो नया स्वभाव है, वो हमारे अंदर आ जाता है। So, this lesson, number 3, is about that new nature that we have received. ये जो तीसरा अध्याय है, ये अब परमेश्वर का जो नया स्वभाव है, उसके बारे में है। The Bible teaches us that that nature we received is the nature of Christ. बाइबल सिखाती है कि ये जो नया स्वभाव हम प्राप्त करते हैं, ये तो परमेश्वर का स्वभाव है। The nature of Christ is righteous and holy. परमेश्वर का स्वभाव न्यायी और पवित्र है। So, in your spirit also, you are righteous and holy. आपकी आत्मा के अंदर भी आप पवित्र और न्यायी हो, Because in your spirit, you have received the Spirit of God. क्योंकि आपकी आत्मा के अंदर आपने परमेश्वर की आत्मा को प्राप्त किया है। The new nature that you have in your spirit is identical to Jesus Christ. आपके अंदर आपने जो नया स्वभाव प्राप्त किया है, वो तो परमेश्वर जानता है। You have the same power and the same authority in you that Jesus Christ did. प्रभु यीशु के पास जो अधिकार और सामर्थ था, वही अधिकार और सामर्थ आपके पास उस नए स्वभाव के अंदर है। Because you now possess the same Holy Spirit that Jesus had working on the inside of him. क्योंकि आपके पास भी वही पवित्र आत्मा जो प्रभु यीशु के अंदर काम करता है, वही पवित्र आत्मा आपके पास है। So God took your sin off you and he placed it upon his son, Jesus Christ. तो परमेश्वर ने आपके पाप को आप में से उठाकर उनका जो पुत्र प्रभु यीशु था, उसके ऊपर रखा। And then he judged Jesus because of your sin and my sin. और उसके बाद आपके और मेरे पाप के लिए परमेश्वर ने प्रभु यीशु के ऊपर न्याय किया। So now, when you trust in the Lord Jesus Christ and give your life to him, God takes the righteousness of Jesus Christ and he places it on the inside of you. जब आप प्रभु यीशु के ऊपर विश्वास करते हैं और आपका जीवन परमेश्वर को देते हैं, तो परमेश्वर क्या करता है कि प्रभु यीशु का जो जीवन है, वो आपके अंदर रखते हैं।
Paul said in Galatians chapter 2 and verse 20, he said, I have been crucified with Christ. पाउल गलाती की पत्री उसके 2 और 20वीं आयत के अंदर कहता है कि मुझे प्रभु यीशु के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया है And my old self no longer lives, और मेरा जो पुराना मनुष्यत्व है अब वो जीवित नहीं है, but it is Christ now who lives in me. लेकिन अब तो वो मसीह है जो मुझ में जीता है। And now the life that I live by the power of the Son of God who lives in me. और अब जो मैं जीवन जीता हूँ वो तो परमेश्वर का सामर्थ्य से जो अब मुझ में मसीह जीता है उसके जरिए। And so it tells us in 2 Corinthians chapter 5 and verse 17 that if you're in Christ, you're a brand new creation. और दूसरा कोरिन्थी उसके 5 और 17वीं आयत के अंदर कहता है कि अगर आप मसीह में हो तो आप एक नई सृष्टि हो। So this is a wonderful study understanding what God has placed on the inside of you. तो ये बहुत ही अद्भुत अध्ययन है कि परमेश्वर ने आपके अंदर क्या रखा है। That in your spirit you are now righteous. अब आप अपनी आत्मा के अंदर न्यायी हो। You don't have to become righteous, you already are righteous. अब आपको न्यायी बनने की जरूरत नहीं है, आप तो पहले से ही न्याय किए गए हो। And if you died today, you would go and stand before God, but you would not be judged because he judged Jesus Christ instead of you. अगर आपका मृत्यु अब हो जाता है और आपको परमेश्वर के सामने खड़ा किया जाता है, तो आपका न्याय नहीं किया जाएगा क्योंकि परमेश्वर ने पहले से ही आपके बदले प्रभु यीशु का न्याय किया है। And you will stand before God in righteousness and holiness because of the Holy Spirit that he placed on the inside of you. जब आप परमेश्वर के सामने खड़े होंगे, तो आप न्यायी और पवित्र कहलाएंगे क्योंकि प्रभु यीशु का न्याय और पवित्रता आपके अंदर रखी गई है। These are wonderful truths from God's word. और ये परमेश्वर के वचन से अद्भुत सत्य है। And we want to encourage you as you study God's word to open up your mind to this understanding. तो हम चाहते हैं कि जैसे आप ये अध्ययन कर रहे हैं, तो आप अपनी समझ को और ज़्यादा बड़ी करें। As you are faithful to answer the questions in our study guide and read the scriptures, God will grow you up strong in his relationship with you. ये बुक के अंदर जो प्रश्नोत्तरी की गई है और जो बातें लिखी गई है उसको करने में आप विश्वास योग्य हैं, तो परमेश्वर आपकी समझ को और बढ़ाएंगे। So we want to encourage you to be disciplined and committed to answer the Bible study questions and allow the Holy Spirit to teach you these things. तो हम चाहते हैं कि आप ये बुक के अंदर जो प्रश्नोत्तरी दी गई है उसे लिखने में अनुशासित रहे ताकि आप और ज़्यादा मजबूत बने। And God will bless you as you study his word. और जैसे आप उसके वचन को पढ़ रहे हैं, परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे। Amen. आमीन।